गुरकिरपाल सिंह यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि हम पिछले कुछ दिनों से क्वेश्चन आंसर सीरीज स्टार्ट कर रखी है और दर्शकों का रिस्पांस काफ़ी अच्छा आ रहा है क्योंकि डेली नए क्वेश्चन, नए सुझाव दर्शकों के मिल रहे हैं। आज का एक क्वेश्चन है दूध के रेट के बारे में। मैंने 22/5/2019 को एक वीडियो डाली है जाफराबादी डेयरी फार्म, ये भरूच के अंदर बनाई गई है, नागौरी डेयरी फार्म की, और इनके ओनर ने बोला है कि 60 रुपए किलो में दूध बिक रहा है लेकिन ये रेट अभी कम है। तो कुछ लोग ये कह रहे हैं कि इनको 60 रुपए किलो कम क्यों लग रहा है। तो मैं इनसे ये कहना चाहूँगा कि 60 रुपए किलो दूध रेट कम है। अगर जानवर की संभाल सार अच्छी करनी हो उसके लिए कुछ लग्जरी आइटम आज के टाइम में बोले जा सकते हैं जो कि एनिमल के लिए, दुधारू जानवर के लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे काउ मैट हुए, पंखे हुए, फोगर हुए, उनके जो चारे दाने की खुरलियाँ होती हैं उनको अच्छे साफ सफाई से टाइलों का बनाना, उनके लिए अच्छी साफ सफाई मेंटेन करना, ये तभी रह सकता है जो उनके लिए उनको अच्छा रेट मिल रहा हो। अगर दूध का रेट कम मिल रहा होगा तो ये जो लग्जरी आइटम पे खर्च नहीं किया जा सकता। अब जैसे कि इसके ओनर से बात करने से मालूम हुआ कि वो डी लेवल का मिल्किंग पार्लर लगा रहे हैं जिसकी की हुई कास्ट लगभग 22 लाख रुपए बताई। अगर दूध की रेटें सही नहीं मिल रही होगी तो आदमी 22 लाख रुपए कैसे लगा पाएगा। अगर उसके लिए कोई तरक्की करनी है, कोई अच्छी तरह जानवर की संभाल करनी है, आने वाली जो उसकी नस्लें हैं, उसके जो मेल काफ या फीमेल काफ हैं उनको तैयार करना हो तो इसके लिए काफी अच्छे पैसे की जरूरत पड़ती है। तो अगर दूध का रेट सही मिलेगा तो ही आपके पास पैसा कलेक्ट हो पाएगा। अन्यथा जो आज की तारीख में डेयरी की रेटें मिल रही हैं या सोसाइटीज की रेट मिल रही है उसके अंदर ऐसा करना संभव नहीं है, ना ही डेयरी की उसके अंदर तरक्की की जा सकती है। और मैं अपने व्यूवर्स से ये कहना चाहूंगा, जो भी लोग डेयरी या सोसाइटीज के लिए दूध प्रोडक्शन करने की सोच रहे हैं वो फिलहाल अपने विचार को पोस्टपोन कर दें क्योंकि डेयरी की और जो रेट्स हैं वो बहुत कम हैं। उसके अंदर आज की तारीख में मार्केट में रुक पाना बहुत ही मुश्किल काम है। आज की तारीख के अंदर सिर्फ दूध को रिटेल में बेच के या दूध के प्रोडक्ट तैयार करके ही मार्केट में रुका जा सकता है और इसका कोई रास्ता नहीं है कि हम मार्केट के अंदर खड़े रह सकें। कि जाफराबादी बफेलोज का दूध का प्रेशर काफी ज्यादा होता है तो उसको दूध निकालने वाली लेबर उनके पास में मिल नहीं पा रही है। अगर लेबर इसके अंदर एक्चुअल ट्रेंड नहीं होती है तो दूध निकालने में ही परसेंटेज कुछ कम हो जाती है, जो कि 5 से 10% तक अगर अनाड़ी आदमी दूध निकालते हैं तो प्रोडक्शन घटना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर इन चीजों की सबकी ग्रोथ चाहिए, अगर आप अपने इक्विपमेंट, जिन जिन चीजों की आपको मॉडर्न जरूरत है उनको पूरा करना चाहते हैं और एक अच्छी मॉडर्न डेयरी मेंटेन करना चाहते हैं तो वाकई में आपको 60 रुपए किलो भी दूध कम रहेगा। इसके लिए और भी ज्यादा की जरूरत है। अगर आप मार्केट में देखा जाए तो 20 से 30 रुपए लीटर तो पानी भी बिक रहा है। अगर दूध 60 या 70 या 80 रुपए हो जाता है तो कोई बड़ी बात नहीं है। इसके लिए हैरान होना कोई बात नहीं है कि दूध 70 या 80 रुपए किलो है, क्योंकि उनके दूध के अंदर फैट परसेंटेज भी काफी ज्यादा है और उनका सबसे बड़ी बात यह है कि मिल्क प्योर देते हैं। तो इसलिए ये मैं कहना चाहूंगा कि इस बात को कोई बड़ी बात ना माने कि दूध का रेट 70 या 80 रुपए किलो होना चाहिए। पिछले लगभग 4 साल से हम देख रहे हैं कि दूध का रेट नहीं बढ़ रहा है, ये बात बिल्कुल सही है। उल्टा जो गवर्नमेंट डेयरियां हैं या कि जो सोसाइटीज परचेज करती हैं इन्होंने रेट डाउन किया है परचेज का, और जो गाय या भैंस का जो चारा पानी दाना है, जो भी चीज़ खाती है या जो भी इसके चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, किसी चीज़ का रेट डाउन नहीं हुआ है। नेक्स्ट हमारा एक सवाल है महाराष्ट्र से, HF साहिवाल क्रॉस का दूध A2 होगा या A1। देखिए ये A2 A1 ही होगा, दोनों मिक्स है, हाफ एंड हाफ होगा। ये प्योर A1 तो अभी हमारी किसी भी HF क्रॉस का नहीं है क्योंकि सारी HF क्रॉस हमारी जो है वो इंडिया में बनाई गई है। डायरेक्ट इम्पोर्ट 100% की HF क्रॉस तो बहुत ही रेयर है। जैसा कि अगर आप ओरिजिनल HF क्रॉस जो है, HF प्योर अगर देखेंगे जो कि इंटरनेट पे या यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, विदेशियों की, इंग्लैंड की या स्विस की या किसी और देश की, तो उनमें और हमारी HF में बहुत डिफरेंस है। तो इसलिए ये जो HF और साहिवाल क्रॉस का है ये A1 A2 मिक्स होगा, दोनों होंगे इसके अंदर। अगला क्वेश्चन है हमारा जगविंदर सिंह जी का। ये कह रहे हैं सेक्स सीमन में बछड़ी की परसेंटेज चांस कितना है। ये लगभग 99
99% के लगभग चांस बताया गया है। जो भी डेयरी वालों के मिलने के बाद में रिजल्ट जो मिल रहे हैं वो 99% तक ओके है, 99% बछड़ी ही होती है। सेम क्वेश्चन है ब्रजेश कुमार जी भार्गवा का। वेरी नाइस टॉपिक सर। सेक्स सीमन के बारे में सुना है, इसमें सिर्फ हाइफर या बछड़ी ही जन्म लेती है, प्लीज इसके अंदर डिटेल जानकारी दें। देखिए ये जो अभी जो है इंडिया में एक कंपनी मेन प्रचलित है एबीएस का रिजल्ट काफी अच्छा है। इनके अंदर 99% से ऊपर ही बछड़ियों की मात्रा पाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बिहार से। सर बिहार में सोयाबीन या डीयूसी बिनोला खल नहीं मिलता है, तो यहाँ कहाँ से हम खरीद सकते हैं? कोई होलसेलर के संपर्क करें। देखिए जो सोयाबीन या ये डीयूसी जो भी है, ये होलसेल में अगर आप पंजाब से परचेज करना चाहेंगे तो ले जाके अपना ये सप्लाई आप कर सकते हैं। कि थोड़ी मात्रा के अंदर तो आपको ये अवेलेबल करवाना मुश्किल होगा अगर वहाँ पे अवेलेबिलिटी इसकी नहीं हो रही है। तो पंजाब के किसी आप होलसेलर से संपर्क करके और अपने उधर का होलसेलर बनाने की कोशिश करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है राहिल जागीरदार जी का। सर मुर्रा बफेलो लंबे समय तक दूध देती है या जाफराबादी बफेलो? राहिल जी जो मुर्रा बफेलो के मुकाबले में जाफराबादी का दूध की लंबाई ज्यादा है, जाफराबादी दूध ज्यादा लंबे समय तक देती है, ये बात कंफर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है परवीन दुले जी का। सर जाफरा का फैट ज्यादा रहता है या मुर्रा का? देखिए फैट तो मुर्रा का कम रहता है, जाफरा का ज्यादा रहता है। एक लैक्टेशन में दोनों कौन सी भैंस ज्यादा दूध देती है? दूध की अगर कंपटीशन की बात की जाए तो अगर मुर्रा का जाफराबाद का कंपटीशन कराया जाए तो जाफराबादी का दूध ज्यादा निकलेगा।